I have a pickup line for you. Okay. Okay? So it's roses are red, violets are blue. My background is so beautiful. Exactly opposite to you. बहुत ही सुंदर तरीके से आपने खेला। Oh shit, my English is bad. My background is so beautiful, exactly looks like you. I'm so sorry. Like, why I'll tell you, like, not beautiful. You exactly looks like my future wife. Aww, What's your thank you. name? What's your name? My name is Marina. Marina? Marina, where are you from, Marina? I'm from Greece. Greece. You know, I always wanted to visit Greece, and I learned a lot about Greece history. Now I want to learn you. Yeah, exactly. Like, I was not happy to learn that much, like, about Greece history. I'm more happy to see you. Assalamualaikum. Walaikum salam. How are you? Why are you so beautiful? Thank you. सुकून का नाम सुना है? हाय हाय। Oh, where are you from? I'm from Bangladesh. Where are you from? You're from Bangladesh. Do you know Hindi? Yes. तो फिर हिंदी में बात करते हैं ना हम लोग। हाँ, क्यों नहीं? कहाँ क्या करती हैं आप? Study? आपका दिल आपके चेहरे पे क्यों है? क्यों है आपका दिल आपके चेहरे पे? मैं दिल बांट रही हूँ इसलिए। चल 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 चल। ए गाड़ी स्टार्ट कर। चल चप्पल छूट गया। हम फर्स्ट। स्टार्ट। मुझे दिल की बहुत जरूरत है। क्यों, आपके क्या दिल नहीं है? नहीं, मेरे दिल है, बट तुम्हारी जैसे दिल नहीं है ना। अच्छा तो ले लो। वहाँ मैं ऐसे हाथ से नहीं दिल लेना चाहता, मैं मुंह से दिल लेना चाहता। मुंह से कैसे? सोचो तुम्हारे गाल पे दिल है, मैं मुंह से वो दिल लेना चाहता हूँ, तो कैसे ले सकता हूँ? I love you. ऐसे? दीदी वाह दीदी दीदी वाह दीदी तुम्हारे गाल पे दिल है, मेरे पास मुंह है, मैं तुम्हें ऐसे पकड़ के Oh, please. नजरात उठा के दिया सोनी बड़ी लगी दी बरान कुड़ी। Nice glasses. Hi, Hey. I always wanted exactly like you, girl. What's your name? Mariam. Mariam, I'm serious. I always wanted a girl like you. Are you Christian or Muslim? I am everything, whatever you want. Hi, Hi. you are tired? Yes, I am. I can help you. How? Okay, I'm giving you some instructions. Just follow. Definitely you'll feel better. Okay. Just sleep like this. Okay, relax your mind. Yeah. Okay, just spread your legs. No, thank you. Yeah, it's okay. बस मेरा ही कविता में मजा आ जाता है। हाय। हेलो, कहाँ से हो? अरे यार, इंडियन। क्या हो गया चेहरे पे? पिंपल्स हो गए क्या? कुछ नहीं, छुपाया हुआ है। जो छुपाना चाहिए तो वो तो छुपा ही नहीं रही। वो कौन सा किसी को दिख जाना है? अरे यार, ये भी है। कहाँ से हो? पंजाब। पंजाब? फिर तुम ऐसे ठीक है, इट्स ओके, तुम दिखा सकती हो चेहरा। नहीं, इट्स ओके। आप कहाँ से हो? नहीं, जो तुम दिखा रही हो वो देखने में ऑकवर्ड लग रहा है मुझे। कितना गंदा आदमी हूँ मैं यार।
होगी ना? गुड. व्हाट्स योर नेम? Ishana. शाना. सीको दिस साइड. Okay. Nice name. तो मैं झारखंड से हूँ. Okay. क्या करती क्या है आप? Masters. Psychology. साइकोलॉजी होके ऐसे छुपाना I know. चलता है. Omegle में तो चलता है. कहाँ से आया आपको ऐसा भयंकर आइडिया कि चेहरे को छुपाना कुछ और दिखाना है? कुछ और तो इंटेंशनली नहीं दिखाया जा रहा था शायद. बेटा मन में लड्डू फूटा. Okay. Hi. Hi, you have like beautiful. Thank you. Can I see that? See what? See your beauty. You're hiding your beauty. दिख तो गया था सब. That's right. What are you doing? अरे देवा. ये गड़बड़ है बाबा. Can I join you? Can I join you? I want to be part 4. कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर. Hi. Hi. I want to share something with you all guys. Okay. You know, yesterday night God came in my dream and asked me for a wish. I asked for most beautiful girl on Omegle and you guys are here. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है. But I'm not able to understand. I asked for most beautiful girl on Omegle. Then why you came? अरे वैसा छोड़ो भाई, मैं भी कंटेंट क्रिएटर हूँ. कोलैब करते हैं क्या? अरे मजाक नहीं कर रहा हूँ. दूसरे फोन पे से सर्च करके देख लो. मजाक नहीं कर रहा, सच्ची तेरी कसम. भाई मेरी कसम क्यों खा रहा है भाई? अपनी बंदी की कसम खा, अपने किसी रिश्तेदार की कसम खा भाई. मुझे क्यों मेरी कसम क्यों खाता है भाई? बंदी की कसम खाओ, जो है नहीं उसको आने से पहले ही मार दो. अरे भाई बहुत कितना थग लाइफ वाला बात बोल दिया तूने. ओ भाई हंस तो. ठीक है. अब बोलो कोलैब करना है कि नहीं करना है? बकचोदी बहुत हो गई. एक्टिंग अच्छी कर रहा बच्ची. छोड़ भाई. किधर से हो भाई? भाई बंदी दिलाना. भाई पक्का मिलेगी तो पक्का तेरी बाद में मेरी. किधर से? तेरी बंदी मेरी. हाँ ले ले भाई ले ले. ये प्रॉपर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ. बाद में अगर मिलेगी तो ये मैं तू किधर भी मेरे को मिल गया तेरी बंदी पे हाथ डाल दूंगा. मैं बता रहा हूँ. डाल दे, फर्क नहीं पड़ता. कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर. Hi. How are you? What are you doing behind clothes? I am. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना. I want to go beyond clothes. What? Oh, no, this is good. Where are you from? Where is camera is going? Don't. Where are you from? Well, oh my God. Why are you diverting me? Oh, what is happening? Okay, show me just one thing. One thing is left. I won't see that. Yeah. Spread your legs. Yeah, like you have sexy figure. Just believe me. I want to see. I want to shop. I want to collect some pizza. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. सुकून का नाम सुना है? हाय हाय. ओके, आज के लिए बस इतना काफी है यार. मुझे कमेंट चाहिए यार. तुम लोग आजकल कमेंट वगैरह कर नहीं रहे हो. जितने भी लोग देख रहे हो ना, सबके सब कमेंट कर डालो. और सबसे तुम्हारा बेस्ट पार्ट कौन सा था वीडियो में बता डालो, ठीक है, कमेंट में. और जो लोग नए हो यार, सब्सक्राइब करो यार. वो जो लाल वाला बटन है दबा दो उसको, ठीक है. और इस बार मैं कोई एक्सक्यूज वगैरह नहीं दे रहा, बस नहीं डाल पाया वीडियो, ठीक है. बट फिर से हर बार की तरह कोशिश करूँगा, ठीक है भाई. बाय बाय. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में जल्दी. इस बार जल्दी पक्का. बाय.